भी और शेर का अस्तित्व चाहते हैं तो हमें सुरक्षित ठिकाने बनाने होंगे। पास की आसपास की जगहों में निवेश करना होगा। अगर हम ऐसी दुनिया बना सकें जिसमें इन शानदार प्राणियों के अस्तित्व से सभी को फायदा हो तो भविष्य उम्मीदों से भरा होगा। सुरक्षित इलाकों की असरदार तरीके से देखरेख करके सभी बड़ी कैट्स की नस्लों पर छाए खतरों को कम किया जा सकता है। अफ्रीका का प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क वन्य जीवों की समृद्ध अफ्रीकी परंपरा की रक्षा में अनमोल साबित हो सकता है।